अरे अरे भाई, आज चोर ने मेरी नई चमचमाती हुई गाड़ी चोरी कर ली। आज तो वह पक्का जेल जाएगा। यही है मेरी गाड़ी, लेकिन उसे देखने से पहले। बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी परीक्षा में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, लेकिन मेरा भी एक काम करना होगा तुम्हें। इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे दोस्तों को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। मेरी गाड़ी का कीमा बन गया।